हेलो दोस्तों, हमारे चैनल झांसी ड्रामा में आपका स्वागत है। हम रोज की तरह एक नया प्रोजेक्ट आज फिर बनाने वाले हैं, जिसमें आज हम सीखेंगे एक रेन अलार्म कैसे बनाया जाता है। इस रेन अलार्म का उपयोग आप बरसात के समय में कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।